तुमने नोटिस किया होगा कई लोग को लगता है कि चंदन का एक पेड़ 10 लाख का बिकता है तो उसे वो फ्यूचर में बो करके करोड़पति बन जाएंगे। और यही सेम गलती इस आदमी ने भी किया था। इसके पास तो पैसे की भारी किल्लत भी थी, क्योंकि इसे लगा था कि 6-7 सालों में पेड़ तैयार हो जाएगा और पैसा अंदर आ जाएगा। पर असलियत यह है कि कीमती खुशबूदार लकड़ी यानी कि हार्डवुड बनने में कम से कम 12 से 15 साल लगते हैं। 6 साल में तो पेड़ सिर्फ एक ढांचा होता है, उसमें वो महंगी लकड़ी होती ही नहीं है। दूसरी बड़ी दिक्कत यह हुई कि इसके आधे पेड़ बीच में ही सूख गए, क्योंकि चंदन का पेड़ अकेला नहीं बढ़ सकता। इसे जिंदा रहने के लिए अपनी जड़ों को दूसरी पौधों से जोड़ना पड़ता है ताकि वो वहां से पोषण ले सके। इस आदमी के पास जानकारी की कमी थी, इसने सही होस्ट प्लांट नहीं लगाया जिसे कि पोषण मिल सके।